Hi, this is Santosh Sahu. Welcome once again to my YouTube channel Sahu's Tutorial. In this YouTube video, we will see how to fill up KBS PGD form. So, in order to fill up KBS PGD form, first you will have to visit Google and then in the search box type kvsangathan.nic.in, then login. Choose the second option from here. Kendra Vidyalaya Sangathan, KVS Delhi, Government of India. Okay. So by clicking this, you will be redirected to this page here. Okay, this option, and here is at the top, it is blinking here. Click here to apply for direct recruitment. Okay. You will be provided this dashboard. In this dashboard, you will find four options are given here. So choose the second option from here, that is click here to apply for the post of postgraduate teacher, then click OK. Okay, so here is the option sign in. Those who have already registered, they can sign in here, and those who are very new to this page, okay, they can register here. So for the new registration you will have to click here, new registration, click here. Okay, so here is the download information bulletin. You can download the information bulletin here, but don't need to I am not going to download this. Okay, here, look at here, that examination fee detail is given here. For the PGD candidate, you will have to pay 1500 rupees, but those candidates who belongs to SC, ST and PWD and ex-servicemen category, they don't need to pay any amount of money. Okay, but before filling the form, you have to check this, that what documents should have to upload. Scanned image of candidate photograph and signature. Scanned photograph and signature should be in JPG format. So in the format of JPG, jo photograph or jo signature aap upload karenge, uska format kya hoga? JPG format hoga. और साइज ऑफ स्कैन फोटोग्राफ शुड बी, जो फोटोग्राफ जो स्कैन करके आप अपलोड करेंगे उसका जो साइज कितना होगा, 10 KB से 200 KB के अंदर, 10 से 200 का अंदर. और जो सिग्नेचर होगा दैट इज शुड बी ऑल्सो इन JPG फॉर्मेट, बट उसका जो साइज होगा 4 से 30 तक. एंड द फोटोग्राफ शुड बी कलर्ड और ब्लैक वाइट, बट कलर्ड भी हो सकता है, ब्लैक एंड वाइट भी हो सकता है, लेकिन क्लियर होना चाहिए, विजिबल अच्छे से होना चाहिए. Okay, now you can pay your amount by using debit card, credit card, net banking. Okay, by reading all this information, just click here at the bottom. I have downloaded information bulletin, read and understood all the instructions. So click here to proceed. Okay, now you'll have to fill the personal details first. So put here the personal details. I am just taking randomly any name. Okay, let's change here. KBC candidate's name, father's name, mother's name, date of birth, food here, date of birth. I'm taking randomly. Now gender, select your gender, identity type. Here are some options: PAN card, passport, voter ID, ration card with photograph, bank passbook with photograph, driving license, anything, whatever you like. Which document is available now to you? Okay, we can put here. So put randomly any name. Okay, now put your present address, house number or flat number. आपका हाउस नंबर और फ्लैट नंबर जो है आपको इधर पे देना है. देन सब लोकेलिटी पुट हियर, लोकेलिटी
country, put your state, then district, pin code डालना है इधर पे, पूरे पिन कोड. नाउ द ईमेल एड्रेस, वैलिड ईमेल एड्रेस, पूरे और वैलिड ईमेल एड्रेस, क्योंकि ये वहाँ पे एक ओटीपी जाएगा. वी हैव टू वेरीफाई योर ईमेल एड्रेस, सो सही जो ईमेल आईडी आपको वही देना पड़ेगा. सॉरी, ओके. आफ्टर पुटिंग द ईमेल आईडी, लेट्स स्क्रॉल डाउन, पुट योर मोबाइल नंबर हियर. Confirm the mobile number here. Again, put the same number. Okay. Now you have, if you are having any landline number with STD code, you can put, or any other contact. Or it is optional. Optional है, आप दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं. ओके. अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस एंड परमानेंट एड्रेस सेम है, टू एड्रेस इज सेम, यू कैन पुट हियर, यू कैन टिक दिस ऑप्शन, सो इट विल टेक ऑटोमेटिकली. नाउ चूज योर पासवर्ड. पासवर्ड जो होना चाहिए, एक अपर केस, एक लोअर केस. देखिए इधर पे एक अपर केस होना चाहिए और एक लोअर केस होना चाहिए, और नंबर भी रहना चाहिए. सो आई एम टेकिंग इट रैंडमली. स्पेशल करेक्टर भी होना चाहिए, ठीक है. ओके. नाउ सिक्योरिटी क्वेश्चन. हेयर आर सम ऑप्शंस. व्हिच इज द वेबसाइट यू रेयरली विजिट. अब इसको भी दे सकते हैं. व्हाट इज द नेम ऑफ योर फर्स्ट स्कूल. एक्चुअली ये क्या है, अकाउंट को रिकवर करने के लिए आप सिक्योरिटी आंसर दे सकते हैं. व्हाट इज द नेम ऑफ योर फर्स्ट स्कूल. व्हाट इज योर नेबर्स पेड नेम. व्हाट इज द रजिस्ट्रेशन नंबर ऑफ योर फर्स्ट व्हीकल. And which is your favorite book? So I'm putting here, which is my favorite book is Macbeth. Yeah. So enter security pin. It is given here. 4Q57A3. Okay. Now after filling all the that your permanent address and password and security pin, just click submit. नाउ आपको ये दिखाएगा कि रिव्यू पेज, दैट इज प्लीज रिव्यू द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन. जो जो इन्फॉर्मेशन आप इधर पे डाले हैं वो सही है कि नहीं है, तो अगर कहीं कहाँ पे कोई गलती है तो यू कैन रेक्टिफाई, यू कैन एडिट कर सकते हैं. अभी भी आपके पास चांस है, मौका है कि आप उसको एडिट कर सकें. सो बिफोर गोइंग फर्दर, ओके, प्लीज चेक इट ऑल योर इन्फॉर्मेशन दैट यू हैव पुट. सो क्लोज. सो यू हैव टू जस्ट टिकट हिट हियर माई नेम. देख लेना आपका नाम क्या है, माई आपका फादर का नाम क्या है, मदर का नाम, डेट ऑफ बर्थ देख लेना, जेंडर देख लेना, एड्रेस देख लेना, मोबाइल नंबर भी देख लेना. वैलिड मोबाइल नंबर देना पड़ेगा क्योंकि ओटीपी वहाँ पे आएगा. ईमेल आईडी भी देख लेना, ठीक है. सो आफ्टर क्लिकिंग ऑल दिस थिंग्स, जस्ट क्लिक हियर, आफ्टर एग्री, काइंडली चेक ऑल द चेकबॉक्स पार्टिकुलर्स, चेकबुक लिस्ट, ऑल द इन्फॉर्मेशन आर वेरीफाइड करेक्ट. ओके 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 एंड एग्री. ओके, आई हैव नॉट दिस वन, आई विल टेक दिस वन, दिस एड्रेस, या ओके. नाउ एग्री. नाउ एडिट, एडिट भी यहाँ पे देखो, इधर पे ऑप्शन है, देर इज द ऑप्शन, देन यू कैन एडिट योर फॉर्म, एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म. नाउ यू हैव सबमिट एन ओटीपी, सबमिट एंड सेंड ओटीपी. ओके, आई हैव सबमिट एंड सेंड ओटीपी. सो मोबाइल नंबर, जो वैलिड नंबर, मोबाइल नंबर आप दिए थे, उधर पे एक ओटीपी आपको मिलेगा. पुट द ओटीपी हियर. ओके, आई हैव रिसीव्ड 09 8098. ओके, सबमिट द रजिस्ट्रेशन फॉर्म. ओके, नो थैंक्स. सो द फर्स्ट स्टेप इज कम्प्लीट. ओके, नो कम्प्लीट द एप्लीकेशन फॉर्म. ओके, आपका जो है रजिस्ट्रेशन तो हो गया, अभी आपका एप्लीकेशन नंबर भी मिल गया. नो काइंडली फिल एप्लीकेशन फॉर्म बाई क्लिकिंग ऑन द बटन बिलो. सो जस्ट कम्प्लीट एप्लीकेशन फॉर्म. ओके,
फर्स्ट यू विल हैव टू फर्स्ट पुट योर पर्सनल डिटेल जो है आपको देना पड़ेगा, ठीक है। साहू मेल जो तो दिया है, नेशनलिटी देखो, तो कैंडिडेट नेम, डेट ऑफ बर्थ जो पहले डाले थे वो ऑटोमेटिकली आ गया, उसके बाद नेशनलिटी इंडियन हो गया, उसके बाद देखो कि वेयर यू ओरिजिनली डोमिसाइल इन द स्टेट ऑफ जम्मू और कश्मीर, क्या आप जम्मू और कश्मीर में बिटवीन 1980 से 1989 तक क्या उधर पे आप रहे थे, तो अगर रहे थे तो येस, अगर नहीं रहे थे तो नो। कैटेगरी आपका देख लेना, SC ST EW OBC अनरिजर्व अनरिजर्व जो भी जिसका है देख लेना। आर यू डिफरेंटली एबल्ड, अगर आप कोई डिफरेंटली एबल्ड है, अगर कोई हैंडीकेप है तो आप ये सब नो कर सकते हैं, तो मेरे पास इधर पे नो नो। आर यू एन एक्स सर्विसमैन, ये सर नो, जो भी है आपके आपका दे देना, ठीक है। विजिबल आइडेंटिटी मार्क्स, आपका जो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स है जो विजिबल है, आपको देख के कोई आइडेंटिफाई कर सकता है, तो आप दे देना। जैसे कि मेरा है कि आप दे सकते हैं कि मेरा पास जो है कि लेफ्ट कट मार्क ऑन लेफ्ट आईब्रो, मेरा जो है कट मार्क ऑन लेफ्ट आईब्रो, आपका जो भी है आप डाल देना, ठीक है। कट मार्क ऑन लेफ्ट आईब्रो, आई मैरिड, ओके। सिक्योरिटी पिन इधर डाल देना, नीचे है इधर पे 26 एंड डी, ओके। सो आफ्टर फिलिंग ऑल दिस देन सेव एंड नेक्स्ट, ओके। आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा इधर, ओके। आर यू श्योर यू वांट टू सबमिट दिस सेशन, ओके। नाउ वी हैव कंप्लीटेड कॉन्टैक्ट डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स, नाउ अप्लाई फॉर एग्जाम एंड सेंटर डिटेल्स, ओके। किस पोस्ट के लिए आप कर रहे हैं, जैसे कि पोस्ट अप्लाइड फॉर PGT, इधर पे ऑप्शन है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर इन इंग्लिश हिंदी फिजिक्स केमिस्ट्री इकोनॉमिक्स कॉमर्स मैथमेटिक्स बायोलॉजी हिस्ट्री, सो आई एम हियर टीचिंग टू चूजिंग हियर इंग्लिश सिलेक्ट एग्जाम सिटी। तो आपका जो पहले तो आपको स्टेट चूज करना पड़ेगा, उसका बाद सिटी। तो जैसे कि अब आपका जो है आपका भर लेना, आपका जैसे कि मेरा वेस्ट बंगाल है, तो मेरा वेस्ट बंगाल में आई एम फ्रॉम कलकत्ता, तो कलकत्ता ले रहा है इधर, दूसरा भी तो वेस्ट बंगाल में ही होगा रैंडमली। आपको इधर पे एक दो फोर्थ चॉइस, चार ऑप्शन मिलेगा, फोर्थ चॉइस है इधर पे, चार सिटी आपको चूज करना है, वट एवर, सॉरी कोलकाता पहले ले लेते, तो दूसरे बार आप नहीं ले सकते दुर्गापुर, ओके। ऐसे कर लेना वेस्ट बंगाल एग्जाम सिटी, आसनसोल, वट एवर आई एम टेकिंग रैंडमली हियर, ओके। एग्जाम सिटी, ओके। तो क्या है, पहले आपको एग्जाम सिटी जो है स्टेट एंड एग्जाम सिटी चूज करना पड़ेगा। तो मेरा जो स्टेट है वेस्ट बंगाल, में चारों में वेस्ट बंगाल में डाल दिया, और इधर पे सिटी जो है एक सिटी को दो बार आप लेने नहीं ले सकते, कलकत्ता दुर्गापुर आसनसोल लेना। प्रोफिशिएंसी इन टीचिंग इन हिंदी एंड इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश में आपका प्रोफिशिएंसी है कि नहीं, ये तो जरूरी है, नहीं तो आप ABS में नहीं पढ़ा सकेंगे। तो पहले तो आपको एक येस करना ही पड़ेगा, एंड नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोई नॉलेज है कि नहीं, तो आपको इधर पे देना पड़ेगा EX। सो आफ्टर पुटिंग ऑल दिस थिंग्स, पुट द सिक्योरिटी पिन हियर, या IP9481, ओके। सेव एंड नेक्स्ट, ओके। नाउ क्वालिफिकेशन, आपको अभी क्वालिफिकेशन डालना पड़ेगा, पास्ट स्टेटस, पास्ट है कि नहीं, तो पास्ट स्टेटस तो इधर अपीयरिंग तो नहीं होगा, पास्ट जो हो गया उसको वही सिर्फ एग्जाम दे सकता है। ईयर ऑफ पासिंग आप दे देना रैंडमली, जो भी है दे देना, ठीक है। आपका जो है दे देना, आप सिलेक्ट कोर्स और स्ट्रीम नेम, यहाँ पे देखना है मास्टर डिग्री फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी विद एटलीस्ट 50% मार्क्स इन एग्रीगेट इन इंग्लिश और 2 ईयर इंटीग्रेटेड पास्ट, जो आपका है मास्टर डिग्री फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी विद एटलीस्ट 50% मार्क इन एग्रीगेट इन इंग्लिश और 2 ईयर इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट, तो मेरे लिए यही है। यूनिवर्सिटी बोर्ड नेम, यूनिवर्सिटी इन रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, उसका नाम दे देना, आई हैव डन माई मास्टर्स फ्रॉम विद्यासागर यूनिवर्सिटी, ओके। रिजल्ट मोड वट एवर जी, ओके। परसेंटेज और CGPA, आपका अगर परसेंटेज है तो परसेंटेज देना, CGPA है तो परसेंटेज देना, CGPA है तो CGPA देना, तो परसेंटेज,
टोटल मार्क्स 100, रिसीट ओके। सब्जेक्ट्स क्या लेके पढ़े हैं आप? इंग्लिश, तो इंग्लिश चूज किए थे पहले, तो इसलिए इंग्लिश हो रहा है, मेरा मास्टर डिग्री इंग्लिश में हो रहा है। ओके नो, आपका बीएड का जो क्वालिफिकेशन है, बीएड का आप एमए का तो आप डाल दिए, उसके बाद बीएड का देना है। पास स्टेटस, पास्ट तो रहना ही होगा, ईयर ऑफ पासिंग देना है हो गया। नाउ कोर्स स्ट्रीम क्या था? बीएड और इक्विवेलेंट डिग्री था, ठीक है। यूनिवर्सिटी बोर्ड ने, मैंने रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी जो है उसको बोर्ड WBUTTEPA, ये मेरा यूनिवर्सिटी का नाम था। और रिजल्ट मोड क्या था? परसेंटेज था, ठीक है। और टोटल मार्क्स तो मैं, हम लोग का तो 2000 का था। ऑप्टेन मार्क्स जैसे कि 1500, इसमें कितना आ रहा है? 75%। ओके, क्या क्या सब्जेक्ट आप पढ़े हो इधर पे दे देना, बीएड को जो मार्कशीट में देता है ना, मार्कशीट में, तो इधर पे दे देना, ठीक है। लैंग्वेज एक्रॉस द करिकुलम, LSE, पेडागोजी, इंग्लिश पेडागोजी, शॉर्ट में जितना हो सकता है दे देना, ठीक है, डालना ही पड़ेगा इधर पे, ऐसे करके लास्ट सेज में ETC दे देना, तो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि बहुत सारा हार्ड पेपर पढ़े हो वो तो पूरा इधर पे नहीं लेगा, तो कुछ कुछ सब्जेक्ट लिखने के बाद लास्ट में ETC दे देना, एक्सेट्रा दे देना, ठीक है। ओके नाउ पुट द सिक्योरिटी पिन हेयर, 09S8H9, ओके 7 नेक्स्ट। आर यू वांट टू सबमिट दिस सेक्शन? ओके नाउ आपको इस इधर पे रिक्वायर्ड, इधर पे रह गया बीएड इक्विवेलेंट डिग्री, ओके ठीक है ठीक है, एक रह गया था इसलिए नहीं हुआ। 6PW219, ओके डू इट अगेन, 7 नेक्स्ट। ओके अभी KVS एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स, आर यू एम्प्लॉय ऑफ KVS, यस और नो? अगर यस है तो यस है, तो आपको एक्सपीरियंस, अगर यस होता है तो आपको इधर पे आर यू एम्प्लॉय, डेट ऑफ ज्वाइनिंग, ड्यूरेशन ऑफ सर्विस देना पड़ेगा। अगर नो है तो आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, तो नो देन पुट इधर सिक्योरिटी पिन हियर, L38D37, ओके सेव एंड नेक्स्ट। नाउ आपको इधर पे क्या करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, जो कि फोटोग्राफ आपको कितना है, JPG फॉर्मेट में होगा, 10 से 200 KB के अंदर में होगा, और जो सिग्नेचर है वो क्या 4 से 30 के अंदर में होना चाहिए। तो इधर ऐसे करके आप अपलोड कर सकते हैं अपना फोटो जो है, ठीक है, अपना फोटो अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि आई एम टेकिंग हेयर, अपलोड द ओरिजिनल, जस्ट टेकिंग हेयर, ओके अपलोड द ओरिजिनल शो, इसको दोनों को अपलोड कर देना इधर, अपलोडेड सक्सेसफुली, ओके और एक बार करना पड़ेगा। याद रखना कि जो प्रॉपर्टीज बोला गया है उसका 4 से 23 तक अपलोड कर देना। तो आप इधर इधर भी राइट साइड में देख सकते हो कैसे आप जो आप अपलोड किए हैं डॉक्यूमेंट, ठीक है कि नहीं है, तो ऐसे आप देख सकते हैं डाउनलोड करके भी, ये ऐसे, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जो TK7593 ये जो सिक्योरिटी पिन, इसको डालना पड़ेगा एंड 7 नेक्स्ट। ओके ओके सो ऐसे करके आपको रिव्यू करना पड़ेगा, ठीक है, कि आपका सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं। पहले अब सब कुछ रिव्यू करने के बाद माई नेम जो है, आपका नाम सही है कि फादर्स नेम सही है कि मदर्स नेम सही है, कि सब कुछ ठीक करने के बाद, ठीक है, इसको सब चेक कर लेना। चेक करने के बाद आफ्टर चेकिंग ऑल दिस इंफॉर्मेशन, जस्ट क्लिक टू द बिलो लिंक हियर, स्क्रॉल डाउन टू द बिलो हियर, आई एग्री
एग्री करने के बाद ओके, अब आपका जो फॉर्म है तो आप सबमिट कर सकते हैं, फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, तो यस कर देना, ठीक है। तो सबमिशन तो हो गया, उसके बाद आपको क्या है, एडिट एप्लीकेशन फॉर्म अभी आप कर सकते हैं सबमिट करने के बाद, पैसा देने के बाद आप नहीं कर सकते। तो ये अभी क्या है ना, योर ईमेल आईडी को वेरीफाई करना पड़ेगा, इधर पे बोल रहा है, तो आपका हो जो कि है फी पेमेंट का ऑप्शन इधर पे है, आप जा। तो पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो आपको जो सिक्योरिटी पिन डाल के आपका ईमेल आईडी पे जो एक ओटीपी आएगा उसको देखे आपका ईमेल आईडी को वेरीफाई करना पड़ेगा। तो पुट योर सिक्योरिटी पिन हियर, इज विजिबल हियर, ओके, सॉरी सॉरी, एंटर वन टाइम पासवर्ड ओटीपी जो आपको इधर पे भेजा गया ईमेल आईडी पे आपका, या सो इट इज 162700। तो वेरीफाई तो हो गया, वेरीफाई होने के बाद क्लिक हियर, योर ईमेल आईडी इज वेरीफाइड सक्सेसफुली, क्लिक हियर टू गो होम। नाउ इधर पे आप पे एग्जामिनेशन फीस, अब आपका ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं इधर पे, प्रोसीड फॉर पेमेंट, ओके। जो है आपको इधर पे कैसे पेमेंट करना है, एग्जामिनेशन फी इधर पे HDFC बैंक पेमेंट गेटवे, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, UPI, नेट बैंकिंग करके आप अपना जो है कर देना, क्लिक। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, प्लीज़ स्टे ट्यून विद साउथ डिटेल एंड